आपके बजीज खा तो बहुत रहे हैं लेकिन फिर भी पतले होते जा रहे हैं। बजीज बाहर से हेल्दी लग रही है लेकिन अंदर से वर्म उसकी लाइफ को धीरे धीरे खत्म कर रहे हो सकते हैं। इसलिए आज बात करेंगे बजीज की डिवॉर्मिंग के बारे में। बजीज की डिवॉर्मिंग कब, क्यों और कैसे करनी चाहिए। वर्म छोटे पैरासाइट्स होते हैं जो बजीज के पेट में रहकर उसका सारा न्यूट्रिशन चुरा लेते हैं। अगर ये साइन दिख रहे हैं, वेट कम होना, लूज पोटी, फेडर डल होना, बर्ड लेजी रहना, तो समझ जाओ डिवॉर्मिंग का टाइम आ गया है। हेल्दी बजीज को हर 3-4 महीने में एक बार डिवॉर्मिंग जरूरी है। ब्रीडिंग से पहले तो बिल्कुल मिस मत करना। सिर्फ बर्ड सेफ डिवॉर्मिंग मेडिसिन यूज करें। डोज हमेशा वेट या मेडिसिन इंस्ट्रक्शन के हिसाब से दें। ज्यादा डोज